शी इज़ ऑल्सो स्टक हियर बिकॉज ऑफ रेन। बारिश बहुत शदीद हो रही है इस वक्त। और ये देखें आप, इनके जाने का अंदाज देखें, कितने प्यारे लग रहे हैं। जी दोस्तों, इसमें मलानी के साथ आइसक्रीम इंजॉय की जा रही है और बस आइसक्रीम के बाद वी गो टू आवर प्लेस। हाँ जी दोस्तों, जब मैंने टिकट बाय किया था तो उन्होंने मुझे एक मैप दिया था, एक नक्शा दिया था जिसके थ्रू आप आसानी से यहाँ घूम सकते हो और आपको एक बैंड लगा देते हैं। और इन्होंने इसके अलावा अंदर भी जो है मैप लगाया हुआ है जिससे आप कहीं गुम ना हो सकें। देख रहे हैं हर चीज़ सिस्टमैटिक, कि परेशानी ना हो लोगों को। ये देखें भाई साहब कहाँ घूम रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं, देखें आप। जी दोस्तों, बारिश हो गई, दोबारा स्टार्ट हो गई है और मैं एक अम्ब्रेला के नीचे, एक शेड के नीचे मैं खड़ा हूँ। मैंने कहा बारिश रुक जाए तो फिर एक्सप्लोर करें। ये भाई साहब को देख रहे हैं आप, उसके बाद आप नीचे का सीन तो देखें, बहुत सारे हैं। और ये देखें इधर, क्या बात है यार, हसीन हसीन। जैसी बारिश रुकती है फिर मैं आपको वहाँ लेके चलता हूँ। भाई वाकई इनकी गवर्नमेंट ने मेरा दिल ले लिया, खुदा की कसम। आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट दैम। वो किस लिए मुझे, ये पहले ये देखें आप, फिर बताता हूँ। कैसे ना ये लोग लंबी ज़िंदगी जिए, क्यों ना मज़े की लाइफ जिए। आप देखें किस तरह सफाई हो रही है। ये देखें आप, शावर से पानी सारा साफ कर रही है। वो देखें आप, प्रेशर से उसको साफ कर रही है ताकि, वाह वाह, ताकि गंदगी जो है वो मिट जाए। आप ये देख रहे हैं, एक बड़ी प्यारी चीज़ दिखाऊं जो कि हमारे वहाँ पाकिस्तान में बहुत है। उल्लू ओल्स सुकून से बैठे हैं। हंटर बूथ, बारिश ने थोड़ा सा अच्छा काम भी कर दिया, थोड़ा ख़राब भी कर दिया, लेकिन अच्छा है, एंजॉय किया जा रहा है इस वक्त। भाई साहब से डर तो लग रहा है चोट से, मगर अच्छे बैठे हैं बस खामोश। अच्छा, यहाँ मैंने इनके बर्ड्स में एक चीज़ देखी है कि ये आपको तकलीफ़ नहीं देंगे, आपको तकलीफ़ नहीं पहुँचाएंगे, जो कि सबसे प्यारी बात है कि फ्रीली यू कैन एंजॉय। और ये आप देखें ब्रिज, क्या बात है यार, समय से व्यू देखने वाला है। अच्छा, फ्रीली हर परिंदा, हर बर्ड जो घूम रहा है, उड़ रहा है, ऊपर इन्होंने नेट लगाया हुआ है, देख रहे हैं आप, ऊपर नेट लगा हुआ है। क्या बात है। अच्छा, ये फीडिंग पॉइंट, अगर आप उनके लिए कुछ खाने को रखना चाहें तो आप रख दें, वो खा लेंगे। क्या बात है, सुभान अल्लाह, क्या बात है। ये चेक करें, अच्छा, जगह जगह लिखा हुआ है स्लिपरी वे,
So be careful. Small water birds. Pitfalls. क्या बात है. हाँ जी दोस्तों, बारिश में भीग चुका हूँ इस वक्त, तो मैंने सोचा क्यों ना इस जगह पे बड़ा प्यारा सा एक शेल्टर बना हुआ है, तो यहाँ पे क्यों ना रेस्ट किया जाए. तो आज थोड़ी देर यहाँ रेस्ट करता हूँ, फिर आगे आपको और एक्सप्लोर करवाता हूँ. जी दोस्तों, तो इस वक्त मैं मौजूद था, तो शी इज़ फ्रॉम जर्मनी. व्हाट्स योर नेम? मेलानी. शी केम फ्रॉम जर्मनी. और मैंने यहाँ पे इतना देखा कि मोस्ट ऑफ टूरिस्ट दे कम फ्रॉम यूरोप, जर्मनी, इटली, बहुत ज़्यादा दे इंजॉय देयर वेकेशंस, दे लव टू ट्रैवल. तो बस अभी मैंने इनको रिक्वेस्ट की, मैंने कहा यहाँ पे मेरी कुछ पिक्चर्स ले लें क्योंकि आई एम अलोन हियर. तो थैंक यू मेलानी. तो जी बस जर्नी को और शुरू करता हूँ, आज मेरे साथ. जी दोस्तों, मैं और इस वक्त एलिना, शी इज़ ऑल्सो स्टक हियर बिकॉज ऑफ रेन. बारिश बहुत शदीद हो रही है इस वक्त, और ये देखें आप, इनके जाने का अंदाज देखें, कितने प्यारे लग रहे हैं. Elena, any message for my followers and to my citizens? Any message? If you have the chance, you should come to Malaysia. Malaysia. So, bhai, Elena said that if you have any chance to come and visit Malaysia, इनको तो देखिए आप, खुदा की कसम खाओ. Oh my God! Just check the weather and rain. शदीद बारिश, जिसे कहते हैं ना शदीद बारिश. ये देखो, ओहो. जी दोस्तों, मैं और अलीना इस वक्त दोनों शदीद किस्म के फंसे पड़े इस वक्त बारिश में. अलीना, वुड यू लाइक टू से समथिंग? I hope it stops raining. वी आर वेटिंग फॉर कि यार ये रुक जाए तो हम यहाँ से निकले. और सीन कुछ ऐसा है, ये देखें, अभी तक हम लोग बैठे हुए हैं और बस मैं वीडियोस ही बनाए जा रहा हूँ, ब्लॉगिंग कर जा रहा हूँ. और बस जी, वी आर वेटिंग के जल्दी से ये रुके ताकि हम लोग जाएं नीचे. और मुझे लग रहा है कि 6 बजे तक ये बंद हो जाएगा. सो हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा. लेट्स सी, आ जाएं. हाँ जी दोस्तों, मैं यार नाम भूल गया था अलीना का. वो अलीना मेरी एक और दोस्त है, उसका नाम, वो दरअसल ज़्यादा साथ रही है तो उसका नाम जो है वो चला हुआ था. शी इज़ मलानी. सॉरी that I forgot your name. Sorry again. तो यार बड़ा अजीब सा लग रहा था. मैंने कहा कि बता दूं कि वहाँ पे मैं अलीना कह रहा हूँ और इसको भी अलीना कह रहा हूँ, तो अच्छा नहीं लग रहा था. तो शी इज़ मलानी. और बस बारिश रुकने का वेट कर रहे हैं. अल्लाह करे बस जल्दी से रुक जाए. देन वी स्टार्ट आवर ट्रिप. हाँ भाई दोस्तों, इस वक्त तो यकीन करें बारिश रुकने का कोई नाम नहीं था. बट मलानी एंड वी आर यूजिंग मलानीज अम्ब्रेला, और हमने कहा चलो ट्राई किया जाए. सो हम चल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, और मलानी ने पकड़ा हुआ है इस वक्त अम्ब्रेला को, और शी हेल्प मी आउट. तो बस जल्दी से पहुंच के वहाँ ग्रैब ऑर्डर करता हूँ, तो आगे का सीन दिखाते हैं आपको. जी भाइयों, इस वक्त देखें, मलानी जो है वो पिक्चर्स ले रही है और हमने अम्ब्रेला पकड़ा हुआ है, और ये सीन चल रहा है भाई. ये देखिए, बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही है. मलानी, व्हाट वुड यू से? So much rain. Hi. Yes, this one is good. जी दोस्तों, मलानी की तो फोटोग्राफी चल रही है, और मेरे पास छतरी नहीं थी, अम्ब्रेला नहीं था, तो हम दोनों साथ ही हमने कहा चलें. तो मलानी जो है इस वक्त शी इज़ टेकिंग पिक्चर्स ऑफ पीकॉक्स.
हाँ जी दोस्तों, देख रहे हैं आप, Malani is taking pictures and I'm holding an umbrella. Hey Malani, say hi. जी दोस्तों, मैं और मलानी इस वक्त जा रहे हैं वापसी के लिए और रास्ते में ही हैं. नाउ रेन इज स्टॉप्ड और अल्लाह अल्लाह करके स्टॉप हुई है, रुक गई है. अदरवाइज वी विल हैव अ टेरिबल टाइम. सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस हियर? Wet. wet experience, yes. Freshly shod. Now people they are coming. Now couples. I think the closing time is 6. Oh wow. So many girls. और जी मलानी को एक और पिक्चर लेनी पड़ गई. जी दोस्तों, सब मलानी के साथ आइसक्रीम इंजॉय की जा रही है और बस आइसक्रीम के बाद वी गो टू आवर प्लेसेस. तो हम जाएंगे बस. उम्मीद करता हूँ आपको ये बड़ा ज़बरदस्त लगा होगा व्लॉग आज का. बहुत जितना हो सका मैंने एक्सप्लोर किया और जितना हो सका, अगर बारिश नहीं होती तो मैं इसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्सप्लोर करता. चले जी, अब मैं ज़रा आइसक्रीम खा लूँ क्योंकि इस मौसम में आइसक्रीम तो इंजॉय करे इंसान. Come on, Lani, come. जी दोस्तों, जैसे मैं और मलानी बाहर की तरफ जा रहे थे, हमने कहा कि आगे कुछ नहीं होगा. जैसे ही हम आने लगे तो एक बहुत ज़बरदस्त सा वो प्लेस वहाँ से हमें एक और मिला. यहाँ ये तो बहुत बड़ा है, जो कि काफ़ी चीज़ें मिसिंग थी. आई वॉज डिस्कसिंग विद मलानी दैट इट्स वेरी स्मॉल, लेकिन जब यहाँ पर आए दूसरे रूट पर आए तो बहुत ही बड़ा है और बहुत ही ज़बरदस्त है. अभी हम आपको दूसरी साइड के मैं आपको शॉट्स दिखा रहा हूँ. 6 बजे तो ये बंद हो जाएगा, 6 PM. लेकिन मैंने कहा जितना हो सकता है एक्सप्लोर करो, ताकि जब कभी भी आप आएँ तो आपको यू विल हैव द राइट इन्फॉर्मेशन टू एंजॉय द ग्रेट टाइम हियर. वो सामने की तरफ जो है रेस्ट एरिया और होटल है, तो आप वहाँ पे एंजॉय भी कर सकते हैं. खाना भी वहाँ का बहुत अच्छा ही होगा, बिकॉज दिस इज़ मलेशिया, सो द लोकल फूड इज़ ग्रेट. ये देखिए पानी के अंदर मछलियाँ, क्या बात है, फिशेस. ओह,
क्या बात है मलानी। तो जी एक और जगह आ गए हम। मलानी, शी इज सच अ एक्टिव गर्ल एंड शी एंजॉयज अ लॉट। दिस इज अ गुड थिंग कि भाई लाइफ को एंजॉय करना चाहिए, घूमना फिरना चाहिए, आपको ट्रैवल करना चाहिए। ज़्यादा नहीं तो साल में एक बार तो इंसान करे, 2-3 कंट्रीज़ का पैकेज बनाए अच्छा सा और ट्रैवल करे। One of my friends, he loves parrots, no? And he also does the business of parrots. So for him, okay, I think this particular section is just for parrots, I think, because when we see everywhere we find pictures of parrots. More birds. Flightless birds. Yes. आप देख रहे हैं ये लिखा हुआ इस पे Flightless birds. समझ रहे हैं इसका मतलब क्या है? तो समझे इसको। Nobody's here just because, just accept us. Oh my God. जी दोस्तों, जी प्यारी YouTube फैमिली, Facebook फैमिली, अलाना ने सही, अलाना डिड यू एंजॉय? Yes. यार सो भाई आपको मज़े की बात बताऊं, यहाँ पे टाइम की बड़ी पाबंदी है पूरे मलेशिया में, पूरे कुआलालंपुर में, बल्कि पूरे मलेशिया में कह लें। अभी आप देखें इस वक्त 6 बजे ये बंद हो जाता है, आप ये देख रहे हैं। और राइट नाउ दे आर गोइंग टू देयर होम। ये देखें सब 6 बजे बंद करके राइट टाइम में जा रहे हैं अपने अपने घरों को। थैंक यू अलाना। तो हर कोई अपने घर काम ख़त्म करके 6 बजे जा रहे हैं। जो टाइम देते हैं उसी टाइम पे, मतलब ऑफ गवर्नमेंट की तरफ ये नहीं है कि भाई आप 1 घंटा रुक जाओ, 2 घंटा रुक जाओ। दे कम ऑन द राइट टाइम एंड दे गो ऑन द राइट टाइम। तो ये बड़ी प्यारी चीज़ है, बहुत प्यारी चीज़ है। दिस इज़ अ गुड थिंग, सो आई थिंक वी शुड गो देयर। तो जी बस बहुत ज़बरदस्त इंजॉय किया, अलाना एंड मी एंजॉयड अ लॉट। सो अब हम बस बाहर की तरफ निकल रहे हैं, बहुत हो गया क्योंकि क्लोजिंग टाइम जो है इसका हो गया है, तो हमें पहुंचना चाहिए। 4 मिनट रह गए, ऐसा ना हो कि बंद कर दें और हम दोनों फिर यहीं रह जाएँ। तो जी आ जाएँ, आपको इस व्लॉग को कंप्लीट करते हैं। आई थिंक दिस वे, आई थिंक ही लव्स यू, दैट्स व्हाई ही कम्स ऑल द टाइम टू यू। Now weather is very clean. Yeah. Not that we have. Hey, I may be pretty, but I have an attitude. I will bully anyone who disturbs my personal space. चेक करें भाई, आप हुस्न चेक करें। ये हमारा जो बाहर निकलने का रास्ता है उसमें मौजूद थे। They are so beautiful.
और जी अलाना ने, ओ फाइनली हम बाहर आ गए जी, हम आ गए फाइनली विद अलाना। We enjoyed a lot. I think we should stay over there for 5 to 10 minutes. जी दोस्तों, इस वक्त बैठे हुए वेट कर रहे हैं ग्रैब का। यार बड़ा मज़ा आया, आई एन्जॉयड अ लॉट। मेरी दोस्त ने भी बहुत एंजॉय किया, एक और कपल वो भी हमारे साथ ज्वाइन हो गया था, बड़ा एंजॉय किया, बहुत ज़बरदस्त किस्म का मज़ा आया। कहने की बात यही है यार कि आवर गवर्नमेंट दे शुड अरेंज दीज काइंड ऑफ थिंग्स फॉर अस। अपने लोगों के लिए कुछ करना चाहिए। बाकी मैंने इस वीडियो में सब इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है ताकि आप लोग परेशान ना हो, और उर्दू में इसलिए है, उर्दू में ही मैं ट्राई करता हूँ कि मोस्ट ऑफ वीडियोज़ आई मेक इन उर्दू लैंग्वेज ना क्योंकि वो बड़ा एक कन्वीनियंट हो जाता है, आपको इन्फॉर्मेशन जो चाहिए होती है वो आपको मिल जाती है। इसमें सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है मैंने, कितने का टिकट था, किस तरह मैं अंदर आया, किस तरह मैंने ग्रैब ली और किस तरह सारी चीज़ें हुई, वो सब इन्फॉर्मेशन आई हैव गिवन इन दिस वीडियो। सो दोस्तों, आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूँ, सो प्लीज़ इफ़ यू आर न्यू ऑन माय यूट्यूब चैनल प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब और बेल आइकॉन का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि व्हेन एवर आई पोस्ट आई अपलोड एनी काइंड ऑफ वीडियो सो यू विल रिसीव नोटिफिकेशन फ्रॉम माय यूट्यूब चैनल। तो जी अलाना, आई एम कॉलिंग राइट योर नेम अलाना, मेलानी। तो जी मेलानी जा रही हैं।